हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइस काफ़ी टाइम से वीडियोस नहीं डाल पा रहा था। मतलब कभी डालता हूँ कभी नहीं डालता हूँ, मेरे पास काम आता है तभी डालता हूँ। तो चलो आज मैं एक चीज़ बताता हूँ। मतलब एक सोनी का मेरे पास पुराना वाला वो था, होम थिएटर। तो उसको मैंने रिपेयर किया है। चलो मैं बता देता हूँ कैसे किया है। तो गाइस ये देखो, ये सोनी का ये वाला मॉडल नंबर है TZ145 है ना। तो इसमें एक प्रॉब्लम आ रही थी उसमें। ये काफ़ी मतलब नॉर्मल प्रॉब्लम है, आती है इन सब में। इस वाले में ये प्लेयर वाला था, डीवीडी प्लेयर लगती, देख सकते हो। तो ये इसकी पावर सप्लाई है। इसमें क्या हुआ था, यहाँ पर एक आईसी लगती है, ये आईसी, ये आईसी जल गई थी। तो मैंने क्या किया, इसको उखाड़ के फेंक दिया। अब इस आईसी का काम क्या था, डीसी टू डीसी कन्वर्ट करने का वोल्टेज को। तो यहाँ से जो हमारा 26-27 वोल्ट आता है, और तो इस आईसी से उसको मतलब लो होके, मतलब स्टेप डाउन करके यहाँ पर अपना आगे प्रोसेस करते जो पूरे सिस्टम को देता है ये। तो इसमें मैंने एक ब्लूटूथ भी इंस्टॉल किया है। मतलब जो कस्टमर था उसका कहना था इसमें ब्लूटूथ भी लगा दो, तो मैंने ब्लूटूथ लगा दिया है। मैं बताऊंगा कैसे लगाया है। चलो अभी मैं बताता हूँ इसमें मैंने इसको सॉल्व कैसे किया है। तो यहाँ पर देखो, अभी ये ऑन है ना। मतलब सॉन्ग वगैरह सारे सब कुछ प्ले हो रहा है। अभी मैंने सीरीज में लगा के रखा है, इसको टेस्टिंग कर रहा हूँ इसलिए। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर जो आईसी थी ना, आईसी के बगल में ये इंडक्टर दिख रहा होगा आपको। इस इंडक्टर के इनपुट पे इसके इंडक्टर के इनपुट पे मैंने 5 वोल्ट की अलग से सप्लाई बना के लगा दी। वो कैसे बनाई मैं बताता हूँ। यहाँ से आपको 27 वोल्ट आया था, 26-27 वोल्ट जितना भी आता है। इसको क्या किया मैंने, एक डीसी टू डीसी कन्वर्टर में डाला। ये वाला देखो, LM259, ये ना 2596 डीसी टू डीसी कन्वर्टर है ना। तो इसमें क्या किया मैंने, इनपुट दिया 26 वोल्ट और इसको 5 वोल्ट पे कनेक्ट किया। मतलब 5 वोल्ट पे इसको कन्वर्ट किया मैंने, इसका वोल्टेज थोड़ा सा डाउन किया। 5 वोल्ट कन्वर्ट करके क्या किया, इसका 5 वोल्ट मैंने दे दिया यहाँ पर, इस वाली आईसी पे, मतलब ये वाले इंडक्टर पे दिया, इसके इंडक्टर पे दिया। और यहाँ पर फिर उसके बाद मैंने पावर ऑन किया था, तो ये ऑन हो गया। इतना सिंपल सा था, लेकिन इसमें मैंने बहुत ज़्यादा दिमाग पचाया। काफ़ी मतलब काफ़ी टाइम लग गया था। क्या कोई नहीं, लेकिन रिपेयर हो गया है, बढ़िया चल रहा है। मैं आपको अभी साउंड भी सुनाता हूँ। तो और ये देखो, यहाँ पर ब्लूटूथ है, ये ब्लूटूथ वाली चिप है। इसमें से प्लस माइनस आप लोग देख सकते हो। ये मैंने मतलब 5 वोल्ट इसको यहीं से दे दिया डायरेक्ट, इसी वाले मॉड्यूल से इसको 5 वोल्ट दे दिया। तो ये काफ़ी अच्छा मॉडल है, अच्छा खासा एम्पियर ले लेता है। आईसी अगर आप सोचोगे कि 7850 लगाएंगे तो वो काम नहीं करेगी, वो एम्पियर उतना खास देती नहीं है। तो पूरा सिस्टम भी चलाना है तो वो कैपेबल नहीं है उस चीज़ के लिए। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर मैंने जो इसके बैक साइड में देखो, इसके बैक साइड में जो ऑडियो इनपुट का था ना सेक्शन, यहाँ पर मैंने उसको दे दिया, यहाँ पर लगा दिया ऑडियो। ये ग्राउंड मैंने इसको जोड़ दिया, ब्लैक वाले को ग्राउंड से, और ये लेफ्ट राइट का दे दिया। उसके बाद कुछ नहीं, स्पीकर कनेक्ट किया। और ये देखो इसका स्पीकर है। ये बूफर मेरे पास था नहीं अभी उसका, मतलब उसने एक ही मेरे को स्पीकर दिया था, तो मैंने एक ही स्पीकर से इसको कनेक्ट कर दिया है। और बूफर टेस्टिंग के लिए मैंने बजाया है। भाई थोड़ा सॉन्ग प्ले करेंगे। तो अभी देखो मैं आपको सॉन्ग प्ले करके सुनाता हूँ। मैनू कोई दसदा नहीं, मैं लाया बड़ा दिल किते तो गाइस आपने देखा, इसका मेरे पास मतलब ओरिजिनल वाला है नहीं होम थिएटर। तो मैंने इसी में प्ले करने के टेस्टिंग के लिए लगाया था। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना इसी और भी वीडियोस देखने के लिए। तो कुछ नहीं, यहाँ पर देख लो, एक बार फिर से दिखा दो। आईसी उखाड़ के फेंक देना है, और आईसी का जो आउटपुट 5 वोल्ट के लिए निकला है, यहाँ पे इंडक्टर पे ले जाकर डायरेक्ट दे दो। मैंने यहाँ पर का एक डायोड लगा था, वो भी उखाड़ दिया। चलो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।